जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। बेटा आज हम साइंस का वो क्वेश्चन उठाए हैं जो आरआरबी गोरखपुर, आरआरबी पटना, आरआरबी चंडीगढ़, आरआरबी मुंबई, आरआरबी बिलासपुर, आरआरबी जबलपुर, आरआरबी जम्मू, तमाम विभिन्न जोनों में जो लगातार 4 या 5 बार रिपीटेड क्वेश्चन हुए हैं, उन्हीं क्वेश्चन को मैं उठाया हूं। आने वाले ग्रुप डी और एनटीपीसी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलता हूं दोस्तों मैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है। शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है, ये पीएच मान है क्या। सन 1905 ईस्वी में एक वैज्ञानिक है जिनका नाम है सारेंसन। क्या नाम है बेटा, सारेंसन। पीएच की खोज किसने किया है, 1905 ईस्वी में सारेंसन नामक वैज्ञानिक ने किया है। पीएच का फुल फॉर्म होता है पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, पीएच का फुल फॉर्म क्या होता है, पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। शुद्ध जल का पीएच मान क्या होता है बेटा, 7 होता है। क्या कितना होता है बेटा, 7 होता है, मतलब 7 होता है, 7 होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये पीएच है क्या, ध्यान से समझिएगा। पूरे ब्रह्मांड में जिस पदार्थ का पीएच मान 7 से अधिक होता है वह पदार्थ क्षारीय होता है, और जिस पदार्थ का पीएच मान 7 से कम होता है वह पदार्थ अम्लीय होता है, और जिस पदार्थ का पीएच मान 7 होता है वह उदासीन होता है, अर्थात वह न्यूट्रल होता है दोस्तों। तो शुद्ध जल का पीएच मान जो है वो 7 होता है, इसलिए जल ना तो अम्लीय है और न ही क्षारीय है, उदासीन होता है शुद्ध जल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएच, यदि किसी पदार्थ का पीएच मान 10 है वाला घोल क्या होगा। पूरे ब्रह्मांड में एनटीपीसी असिस्टेंट लोको पायलट का क्वेश्चन है, यदि किसी पदार्थ का पीएच मान 10 है और वह घोल क्या होगा, अम्लीय होगा या क्षारीय होगा। दोस्तों अभी मैंने बताया यदि पीएच मान 7 से अधिक है तो वह पदार्थ क्षारीय में आएगा। पीएच बराबर 10 का मान वाला घोल हमेशा बेटा क्षारीय होता है। कैसा होता है, क्षारीय होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है बेटा, क्षारीय होता है। क्षार को बोलते हैं बेटा बेस, अम्ल को बोलते हैं एसिड, अम्ल को बोलते हैं एसिड। अम्ल की खोज 1884 ईस्वी में स्वांते आर्हेनियस नामक वैज्ञानिक ने किया था। दोस्तों आइए तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूध एक उदाहरण है किसका, बड़ा खतरनाक क्वेश्चन है, आरआरसी जम्मू में पूछा गया है। दूध एक उदाहरण है किसका, दूध एक उदाहरण होता है वो पायस का होता है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है, पायस का होता है। दूध की शुद्धता लैक्टोमीटर यंत्र द्वारा नापी जाती है। दूध की शुद्धता लैक्टोमीटर यंत्र द्वारा नापा जाता है। चौथा क्वेश्चन देखिए, ऊर्ध्वपातन क्या है, सब्लिमेशन क्या है। जब किसी पूरे ब्रह्मांड में जब किसी ठोस पदार्थ को गर्म किया जाता है सीधे गैस में परिवर्तित हो जाती है, वही प्रक्रिया कहलाता है ऊर्ध्वपातन, जिसे सब्लिमेशन कहा जाता है दोस्तों। जैसे फॉर एग्जांपल नौसादर को आप गर्म करिए, कपूर को गर्म करिए, कपूर एक ठोस होता है। जब किसी ठोस पदार्थ को गर्म किया जाता है वो गैस का रूप धारण कर लेती है, यही प्रक्रिया कहलाता है ऊर्ध्वपातन प्रक्रिया। यानी ठोस से जब ठोस को गर्म किया जाता है और किसमें परिवर्तित हो जाता है, गैस में, तो यही प्रक्रिया क्या कहलाती है बेटा, ऊर्ध्वपातन। क्या कहलाता है बेटा, ऊर्ध्वपातन। जैसे नौसादर है, इसके उदाहरण है, नौसादर है बेटा, कपूर है, ये सब किसके उदाहरण है बेटा, ये सब ऊर्ध्वपातन के हैं, सब्लिमेशन के हैं। आइए चलते हैं पांचवा क्वेश्चन देखते हैं। भारी जल, भारी जल का जो सूत्र होता है D2O होता है। क्या होता है बेटा, D2O होता है। इसका रासायनिक नाम ड्यूटेरियम ऑक्साइड होता है। भारी जल की खोज जो है यूरे और वाटसन ने किया, बहुत इंपॉर्टेंट है, यूरे और वाटसन ने किया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। भारी जल की खोज यूरे और वाटसन ने किया है। भारी जल मैंने क्वेश्चन में दिया है कि भारी जल का उपयोग कहां किया जाता है, मंदक के रूप में किया जाता है। कहां किया जाता है बेटा, मंदक के रूप में किया जाता है, नाभिकीय रिएक्टर में किया जाता है, मंदक के रूप में किया जाता है। भारी जल का रासायनिक नाम ड्यूटेरियम ऑक्साइड होता है। बहुत खतरनाक क्वेश्चन है बेटा। किस विटामिन की कमी से, आइए छठवां क्वेश्चन देखिए, किस विटामिन की कमी से बेरी नामक रोग होता है। किस विटामिन की कमी से बेरी नामक रोग होता है, तो होता है बेटा, कौन सा विटामिन है वो है बेटा हमारा विटामिन बी। कौन सा विटामिन है बेटा,
विटामिन बी। कौन सा विटामिन है बेटा? विटामिन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटा, ऑक्सिन क्या है? ऑक्सिन क्या है बेटा? बहुत खतरनाक क्वेश्चन है बेटा। ऑक्सिन क्या है? ऑक्सिन एक प्रकार का, बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑक्सिन एक प्रकार का पादक हार्मोन्स है बेटा, एक प्रकार का पादक हार्मोन्स है। ऑक्सिन क्या है बेटा? ऑक्सिन एक प्रकार का पादक हार्मोन्स होता है। 8वां क्वेश्चन देखिए, कमानीदार तुला किसके सिद्धांत पर काम करता है? कमानीदार तुला किसके सिद्धांत पर काम करता है? कमानीदार तुला बेटा हुक के नियम पर आधारित है बेटा, हुक के नियम पर आधारित है, हुक के नियम पर, हुक के नियम पर आधारित है, हुक के नियम पर आधारित है, हुक के सिद्धांत पर काम करता है बेटा। नेक्स्ट आइए, प्रकाश की वेग को किसने मापा था? दोस्तों प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग की होती हैं और प्रकाश की खोज 1800 ईस्वी में डब्ल्यू हर्शल ने किया है। प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा होती है, प्रकाश अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं, प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं। निर्वात में प्रकाश की चाल 3 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड होता है। क्वेश्चन कह रहा है प्रकाश का वेग, प्रकाश के वेग को सर्वप्रथम किसने मापा था? तो प्रकाश के वेग को सर्वप्रथम एक वैज्ञानिक है जिनका नाम है रोमर। क्या नाम है बेटा? रोमर, रोमर। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जल में प्रकाश की चाल कितनी होती है? जल में प्रकाश की चाल कितनी होती है? जल में जो प्रकाश की चाल होती है 2.25 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड होता है, 2.25 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड होता है। आइए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में, दूध में कौन सा प्रोटीन उपस्थित होता है? बहुत खतरनाक क्वेश्चन है दोस्तों, दूध में कौन सा प्रोटीन उपस्थित होता है? दूध में केसीन नामक प्रोटीन पाई जाती है बेटा। कौन सी प्रोटीन है बेटा? केसीन। कौन सा है बेटा? केसीन। दूध में कौन सी प्रोटीन उपस्थित होती है? केसीन नामक प्रोटीन पाई जाती है। कैल्शियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है? कैल्शियम का परमाणु क्रमांक क्या होता है? कैल्शियम का परमाणु क्रमांक क्या होता है? कैल्शियम का प्रतीक जो होता है वो होता है Ca, इसका एटॉमिक नंबर 20 होता है, परमाणु क्रमांक 20 होता है। आइए देखते हैं 13वां क्वेश्चन, एंजाइम क्या होते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी असिस्टेंट लोको पायलट सीबीटी फर्स्ट हुआ था अहमदाबाद में, पूछा गया है एंजाइम क्या होते हैं? एंजाइम एक प्रकार का प्रोटीन होता है बेटा। एंजाइम क्या होते हैं? एंजाइम एक प्रकार का प्रोटीन होता है। तेलचट्टा में तेलचट्टा में कितने प्रकोष्ठ युक्त हृदय पाया जाता है? तेलचट्टा में कितने प्रकोष्ठ युक्त हृदय पाया जाता है? तो 13 पाए जाते हैं बेटा। कितने पाए जाते हैं? 13 पाए जाते हैं। कौन सा ग्रह वलय युक्त होता है? कौन सा ग्रह वलय युक्त होता है? कौन सा ग्रह वलय युक्त होता है बेटा? वो शनि होता है। कौन सा होता है बेटा? शनि ग्रह होता है। कौन सा ग्रह होता है? शनि ग्रह होता है बेटा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शनि ग्रह होता है। नेक्स्ट आइएगा, क्लोरीन 1735 क्लोरीन 1737 को क्या कहते हैं? फिर से देखिए बेटा, क्लोरीन 1735 क्लोरीन 1737 को क्या कहते हैं? नीचे वाले को परमाणु क्रमांक, ऊपर वाले को द्रव्यमान संख्या। देखिए एटॉमिक नंबर इक्वल है, परमाणु क्रमांक समान है, तो इसे क्या बोलेंगे? इसे समस्थानिक बोलेंगे। क्या बोलेंगे बेटा? समस्थानिक बोलेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है समस्थानिक। ऐसे तत्व जिनके परमाणु क्रमांक समान हो लेकिन द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न हो, उसे क्या बोला जाएगा? समस्थानिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक तत्व बेरियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है? रासायनिक तत्व बेरियम का एटॉमिक नंबर 56 होता है। कितना होता है बेटा? 56 होता है। कोढ़ एक बीमारी है जो किससे होता है? कोढ़ एक बीमारी है, कोढ़ एक बीमारी है जो बैक्टीरिया से होता है, मतलब जीवाणु से होता है। किससे होता है? जीवाणु से। क्वेश्चन ये आता है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, जीवाणु। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एक क्वेश्चन पुट अप भी किया गया है। नेक्स्ट है हमारा कोबाल्ट। कोबाल्ट में कौन सा विटामिन पाया जाता है? कोबाल्ट में कौन सा विटामिन पाया जाता है? कोबाल्ट में कौन सा विटामिन पाया जाता है? विटामिन B12 पाया जाता है। विटामिन B12 पाया जाता है। वायरस की खोज, मतलब विषाणु की खोज जो है इनोवे ने किया है, लेकिन जीवाणु की खोज किसने किया है बेटा? बैक्टीरिया की खोज जो है ल्यूवेनहॉक ने किया है। ल्यूवेनहॉक ने किया है। कोबाल्ट में कौन सा विटामिन पाया जाता है? विटामिन B12 पाया जाता है। दोस्तों एक बार पुनः मैं आपको चाहता हूं अपने क्वेश्चन की तरफ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
वहीं से चलता हूं जहां से क्वेश्चन शुरू किया था। शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है बेटा? 7 होता है, यानी 7 होता है। यदि किसी पदार्थ का पीएच मान 10 है तो वह घोल कैसा होगा? क्षारीय होगा, बेस होगा। दूध किसका उदाहरण है? पायस का है। ऊर्ध्वपातन प्रक्रिया क्या है? जब किसी ठोस को गर्म करके सीधे गैस में परिवर्तित किया जाता है, जैसे नौशादर और कपूर, ये सब ऊर्ध्वपातन के उदाहरण है। भारी जल का प्रयोग कहां किया जाता है? मंदक के रूप में और नाभिकीय रिएक्टर के रूप में। किस विटामिन की कमी से बेरी-बेरी नामक रोग होता है? विटामिन बी की कमी से होता है बेटा। ऑक्सिन क्या है? ऑक्सिन एक प्रकार का पादक हार्मोन होता है दोस्तों। कमानीदार तुला किसके सिद्धांत पर काम करती है? फुक के नियम पर आधारित होता है। प्रकाश के वेग को सर्वप्रथम किसने मापा था? एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम है रोमर। और जल में प्रकाश की चाल कितनी होती है? 2.25 × 10⁸ मीटर पर सेकंड होता है। दूध में कौन सा प्रोटीन उपस्थित होता है? केसीन नामक प्रोटीन पाया जाता है। कैल्शियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है? इसका प्रतीक Ca होता है। परमाणु क्रमांक बोले तो एटॉमिक नंबर 20 होता है। बार कोष में देखें, अगर sp-df के रूप में अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाएंगे तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाएंगे 4s2 होगा। आइए, एंजाइम क्या होते हैं बेटा? एंजाइम एक प्रकार का प्रोटीन होता है। तिलचट्टों में कितने प्रकोष्ठयुक्त हृदय पाया जाता है? 13 यानी 13। कौन सा ग्रह वाला युक्त होता है बेटा? शनि ग्रह वाला युक्त होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्लोरीन 1735, क्लोरीन 1737 क्या कहा जाता है? समस्थानिक कहा जाता है। रासायनिक तत्व बेरियम का एटॉमिक नंबर क्या है? 56 होता है। कोढ़ एक बीमारी है, उसे क्या कहा जाता है? किससे होता है बेटा? जीवाणु से, मतलब बैक्टीरिया। बैक्टीरिया की खोज ल्यूवेनहॉक ने किया था। वायरस बोले विषाणु को खेल किसने किया था? इनोमोवास्की ने किया था। जैसे कोरोना एक वायरस है। कोबाल्ट में कौन सा विटामिन पाया जाता है? विटामिन B12। दोस्तों, मेरा एक YouTube चैनल है जिसका नाम है रेलवे एग्जामपुर अड्डा। इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और आने वाले ग्रुप डी और एनटी किसी एग्जाम में मैं वादा रखता हूं आपको 100 में 100% सफल बनाऊंगा। ऐसे ही आप हमारा सपोर्ट बनाए रखें। जय हिंद, जय भारत।